टीम इंडिया इस समय ऑस्ट्रेलिया दौरे पर है। रोहित शर्मा की कप्तानी में भारत को सीरीज के दूसरे टेस्ट में हार का सामना करना पड़ा था। अब तीसरा टेस्ट 14 दिसंबर से ब्रिस्बेन में खेला जाएगा। भारतीय टीम नए साल के मौके पर ऑस्ट्रेलिया में ही रहेगी। उसका नए साल पर पहला होगा। टीम इंडिया 2024 का आखिरी मैच ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में खेलेगी। ऐसी ही इंफॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।